नमो नमः। संस्कृत कक्षायां भवतां सर्वेषां स्वागतम्। बच्चों, जीवन में स्वस्थ रहने के लिए शारीरिक स्वच्छता के साथ साथ पर्यावरण का स्वच्छ और प्रदूषण रहित होना भी बहुत ही आवश्यक है। आज जो पाठ हम पढ़ने जा रहे हैं वह पर्यावरण से ही संबंधित है। पाठ का नाम है शुचि पर्यावरणम, अर्थात स्वच्छ पर्यावरण। तो चलिए देखते हैं कि इस पाठ में पर्यावरण के विषय में क्या बताया गया है। प्रस्तुत पाठ आधुनिक संस्कृत कवि हरिदत्त शर्मा के रचना संग्रह लस्सन लतिका से संकलित है। इसमें कवि ने महानगरों की यांत्रिक बहुलता से बढ़ते प्रदूषण पर चिंता व्यक्त करते हुए कहा है कि यह लौह चक्र तन मन का शोषक है, जिससे वायुमंडल और भूमंडल दोनों मलिन हो रहे हैं। कवि महानगरीय जीवन से दूर नदी, निर्झर, वृक्ष समूह, लता कुंज एवं पक्षियों से गुंजित वन प्रदेशों की ओर चलने की अभिलाषा व्यक्त करता है। बच्चों, इस पाठ में कवि हरिदत्त शर्मा महानगरों के बढ़ते प्रदूषण को देखकर अत्यंत चिंतित हैं, क्योंकि महानगरों में जो लौह चक्र है, अर्थात वहाँ पर जो बड़े बड़े कल कारखाने हैं, मशीनें हैं, मोटर गाड़ियाँ हैं, ये सभी मनुष्य के तन और मन दोनों का शोषक है। कहने का तात्पर्य है कि इन कल कारखानों से जहरीली गैसें निकलती है, जहरीले रसायन पदार्थ निकलते हैं जो मनुष्य के लिए बहुत ही हानिकारक है। इनके कारण मनुष्य शारीरिक रूप से तो बीमार पड़ ही रहे हैं, मानसिक रूप से भी ये विचलित हो रहे हैं, यानी कि दोनों रूप से इनका नुकसान हो रहा है। और इसके कारण वहाँ का पूरा वायुमंडल और भूमंडल दोनों मलिन हो रहा है, यानी कि प्रदूषित हो रहा है। वहाँ का वातावरण इतना अधिक दूषित हो चुका है कि अब वहाँ पर रहना कवि के लिए दूभर हो गया है, कठिन हो गया है। इसलिए कवि उस महानगर से दूर कहीं ऐसे स्थान पर जाना चाहता है जहाँ नदी, झरने, वृक्षों के समूह, लता कुंज एवं पक्षियों की चहचहाहट सुनाई पड़े। कहने का तात्पर्य है कि उन्हें इस महानगर से दूर ऐसी जगह की तलाश है जहाँ इस महानगर के शोरगुल सुनाई ना पड़े, बल्कि पक्षियों की चहचहाहट सुनाई पड़े। वे प्रकृति की ओर चलने की अभिलाषा व्यक्त करते हैं। तो चलिए देखते हैं कि आगे वे और क्या क्या करते हैं। बच्चों, यह एक कविता है और इसमें गीतिका छंद है। तो इस कविता के माध्यम से कवि क्या क्या कहना चाह रहे हैं इसे हम लोग समझेंगे, लेकिन पहले आइए इस कविता का सस्वर वाचन करते हैं। दुर्वहमत्र जीवितं जातं प्रकृतिरेव शरणं शुचि पर्यावरणं दुर्वहमत्र जीवितं जातं प्रकृतिरेव शरणं शुचि पर्यावरणं महानगर मध्ये चलदनिशं कालायसचक्रं मनः शोषयत् तनुः पेशयत् भ्रमति सदा वक्रं दूर्दान्तर्दशनैर्मुना स्यात् नैवा जनग्रसनं शुचि पर्यावरणं कज्जलमलिनं
विशति शतशकटयानम् वाष्पयानमाला सन्धावति वितरन्ति ध्वानम् यानानां पङ्क्तयो हि अनन्ताः कठिनं संसरणम् शुचिपर्यावरणम् शुचिपर्यावरणम् वायुमण्डलं भृशं दूषितं न हि निर्मलं जलम् कुत्सितवस्तुमिश्रितं भक्ष्यं समलं धरातलम् करणीयं बहिरन्तर्जगति तु बहुशुद्धीकरणम् शुचिपर्यावरणम् शुचिपर्यावरणम् कञ्चित् कालमनयामामस्मान् नगराद् बहुदूरम् प्रपश्यामि ग्रामान्ते निर्जरनदीपयः पुरम् एकान्ते कान्तारे क्षणमपि मे स्यात् सञ्चरणम् शुचिपर्यावरणम् शुचिपर्यावरणम् हरिततरूणां ललितलतानां माला रमणीया कुसुमावलिः समीरे चालिता स्यान्मे वरणीया नवमालिका रसालं मिलिता रुचिरं सङ्गमनम् शुचिपर्यावरणम् शुचिपर्यावरणम् ऐचलबन्धो खगकुलकलरव गुञ्जितवनदेशम् पुरकलरव सम्भ्रमितजनेभ्यो धृतसुखसन्देशम् चाकचिक्जालं नो कुर्यात् जीवितरसहरणम् शुचिपर्यावरणम् शुचिपर्यावरणम् प्रस्तरतले लतातरुगुल्मा नो भवन्तु पिष्टाः पाषाणी सभ्यतानि सर्गे स्यात् न समविष्टा मानवाय जीवनं कामये नो जीवनमरणम् शुचिपर्यावरणम् शुचिपर्यावरणम् दुर्वहमत्र जीवितं जातं प्रकृतिरेव शरणम् शुचिपर्यावरणम् शुचिपर्यावरणम्।